الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا منكم ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے ہم سب کے ہر قسم کے ہر چھوٹے بڑے نفع و نقصان کا اختیار رکھنے والا اکیلا اور تنہا رب ہے اور ہم سب کا تنہا معبود برحق بھی ہیں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کو ہم اور آپ کے سامنے پہنچایا اس کی وضاحت کی اس کی تفصیل کی اس کو بیان کیا اس پہ عمل کر کے دکھلایا اور جو قرآن اللہ تبارک و تعالی کا کلام ہے اللہ تبارک و تعالی کے کلمات ہیں اس کلام اور کلمات کو عملی تصویر عملی نمونے کے طور پر اپنی زندگی میں پیش فرمایا ہے حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ آل عمران کی دو آیتیں پڑھ کر سنائی یہ دونوں آیتیں جنگ احد کے بعد نازل ہوئی جنگ احد میں
इब्तिदा में मुसलमानों को फतह नसीब हुई, फिर उसके बाद मुशरिकीन मक्का ने पलट कर हमला किया तो मुसलमानों का नुकसान हुआ, 70 से ज्यादा सहाबा शहीद हुए, जख्मी भी हुए, खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नुकसान हुआ, आपके दांत टूटे, आपकी पेशानी जख्मी हुई, आप बेहोश होकर एक गड्ढे में गिर पड़े। मुसलमानों का इस जंग के अंदर बड़ा नुकसान हुआ। इस जंग के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े आदाब, बड़ी हिकमतें और अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नतें क्या क्या हैं, बहुत सारे अहकाम अल्लाह ताला ने जंग उहुद के बाद कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाए। उन्हीं में से ये आयत भी है जो आयतें मैंने आज आपके सामने पढ़ी। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी एक सुन्नत बयान की है और वो सुन्नत ये है कि वतिल्कल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, कहा कि दिन जो होते हैं हमेशा अल्लाह ताला एक जैसे नहीं रखता। ईमान वाले हैं तो हमेशा आपकी ताईद हो, हमेशा आपकी मदद हो, हमेशा अल्लाह ताला आप ही का साथ दे, ये जरूरी नहीं। जीत हमेशा आपकी हो, ये जरूरी नहीं। अल्लाह तबारक व ताला अपने इन अय्याम को, फैसले जो होते हैं कि कभी दिन आपका हुआ, कभी दिन किसी दुश्मन का हुआ, कभी दिन आपकी फरमा बरदारी के हक में मुआविन और मददगार हुआ, कभी दिन ऐसा आया जो आपकी बंदगी की राह में एक मसला बनकर खड़ा हुआ, इन दिनों को बदलते रहना, आगे पीछे करते रहना, यह अल्लाह ताला की सुन्नत है। अब मामला क्या है? मुआफिक हालात में अल्लाह तबारक व ताला की मदद जब होती है, अल्लाह ताला की मदद को पहचान कर बंदगी करने वाले जिस तरह बंदगी करते हैं, जब मुखालिफ हालात आते हैं, जब अल्लाह ताला की ताईद बज़ाहिर हमारे साथ नहीं होती, उस वक्त भी क्या हम और आप अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी के तकाजे को पूरा करते हैं कि नहीं? अल्लाह तबारक व ताला ये दुनिया को दिखाना चाहता है, बतलाना चाहता है, ये अल्लाह तबारक व ताला की सुन्नत है। और आज हम और आप माह रमजान का तकरीबन एक अशरा मुकम्मल करने के बाद इस वक्त इस सूरत हाल से दो चार हैं कि माह रमजान की शुरुआत हमने की तो मस्जिदों में नमाजों की छूट थी, और अब यह सूरत हाल है कि हमारे अपने सूबे में नहीं, मुल्क के अंदर भी, खुद हमारे अपने शहर के अंदर भी हालात कुछ अजीब हैं। कई जगह तो ऐसा है कि माह रमजान के शुरू से ही पाबंदी थी, कई जगह ऐसा है कि माह रमजान के शुरू में तो नहीं थी लेकिन अब पाबंदी आ गई है, और अब यहां हमारे अपने पास ऐसा है कि अब तो मौका है, आइंदा का पता नहीं, अल्लाह ताला बेहतर जाने क्या होगा। ऐसे हालात में अल्लाह तबारक व ताला की इस सुन्नत को हम और आपको याद करना चाहिए और हमेशा इसको याद रखना चाहिए। जब हालात मुवाफिक थे, सब चीजें मयसर थी, सबका साथ लेकर हम अमल कर रहे थे तो भी हम अल्लाह ताला की बंदगी कर रहे थे। अब अगर कहीं ना मुआफिक हो जाएं, कहीं हमें मस्जिदों तक आने का मौका ना मिले, कहीं कोई रुकावट पैदा हो जाए तो भी अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी ही हम और आप करने वाले हैं। ये अल्लाह तबारक व ताला की सुन्नत है कि दिन बदलते हैं लेकिन बंदगी का तकाजा अल्लाह ताला के पास नहीं बदलता। और मोमिन की जिंदगी की पहचान है, मोमिन की यह अलामत है कि वह दिन और रात को बदलते देखता है लेकिन बंदगी की अपनी राह पर वह साबित कदम रहता है। न दिन का उजाला उसे बहकाता है, न रात का अंधेरा उसे मायूस करता है। यही एक मोमिन की जिंदगी का शेवा होना चाहिए, इसे पहचानना चाहिए कि जिंदगी में आते जाते ये हालात, कभी मुआफिक कभी मुखालिफ, ये अल्लाह ताला की सुन्नतें, ये अल्लाह ताला का फैसला है। हम और आपको इन फैसलों से राजी रहकर हर हाल में अल्लाह ताला की बंदगी के तकाजे को पूरा करने वाला बनना चाहिए। यह हमारी इनफिरादी जिंदगी में भी होता है, यह हमारी मामूलात जिंदगी में भी होता है, यह हमारे कारोबार में भी होता है, यह हमारी और आपकी सेहत और मर्ज में भी होता है, यह हमारे और आपके जहनी सुकून के मामले में भी होता है। हर जगह अल्लाह ताला की इस सुन्नत को याद रखकर जीना एक मुसलमान की जिम्मेदारी। हाजीन गिरामी, इस वक्त माह रमजान का एक अशरा गुजरने के बाद अगर किसी किस्म की पूरी या अधूरी पाबंदियों का सामना हमें करना पड़ रहा है तो यहां हम और आपको याद रखना चाहिए दो बड़े अहम सबक। पहला सबक ये कि अगर हमने अब तक इबादत की है, जब हालात मुवाफिक थे हमने अल्लाह तबारक व तआला की भरपूर इबादत की है
और आज अगर किसी रुकावट की वजह से इबादतों में कहीं कुछ कमी रह जाती है, कोताही हो जाती है, हमारी तरफ से नहीं, वो अल्लाह ताला के फैसले की वजह से, तो खुशखबरी है हमारे और आपके लिए कि जो अमल छूट जाता है वो अमल छूटने के बाद भी अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको अजर दे देता है। सही बुखारी की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इदा मरिद अल अब्द औ साफर, बंदा जब बीमार हो जाता है या सफर कर ले करता है, अब बीमारी की वजह से और सफर की वजह से ऐसा कोई अमल छूट जाता है जो अमल जिसकी वह पाबंदी किया करता था, तो कतब लहू मिसल अमली सहीहन मुकीमा, अल्लाह तबारक व तआला जब वो सेहतमंद था, जब वो मुकीम था, उस वक्त जो अमल करता था वही अजर अल्लाह ताला बंदे के हक में लिख देता है। ये पहला सबक है, हम और आपको याद रखना चाहिए। अगर हमने माह रमजान के इतने दिनों की कदर की है और उसका एहतमाम किया है तो अल्लाह ताला की तरफ से खुशखबरी है उन मुसलमानों के लिए। और हत्ता कि पिछले रमजान में अगर किसी ने इबादतें की और इस रमजान में उसे मौका नहीं मिला है, उसके लिए भी खुशखबरी है। हर उस बंदे के लिए खुशखबरी है जो अमल करता था, कर रहा था, करने की नीयत रखता था और अब भी रखता है, लेकिन किसी रुकावट की वजह से वो अमल उससे नहीं हो पा रहा है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसे अजर ऐसे ही दे दिया जाएगा। सुभान अल्लाह, कितना प्यारा ये दीन है और कितना कदरदान मेरा और आपका रब है। हमारा इरादा है, उसकी नवाजिश है, अभी हमने अमल किया नहीं है, वह हमको नवाजता जा रहा है। यह पहला मामला है। और दूसरी तरफ ऐसे लोगों के लिए जिन लोगों ने माह रमजान में कोताही की या इससे पहले रमजान में कोताही करते रहे और इस रमजान में भी उनको अमल करने का मौका नहीं मिला है, तो ऐसे लोगों को समझना चाहिए कि वो ऐसे अजीम सवाब से वैसे ही महरूम कर दिए गए। आप अमल कर रहे होते और एक रुकावट पैदा होती तो आपके लिए अजर में इजाफे का बाइस होता, लेकिन आपने अमल करने में कोताही की थी तो अब अल्लाह ताला की तरफ से अजर के आप मुस्तहिक नहीं करार पाएंगे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु का वाकिया है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु बीमार पड़ गए तो रोने लगे। लोगों ने पूछा कि अब्दुल्लाह इब्ने उमर के बीमारी से परेशान होकर, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद का वाकिया, लोगों ने पूछा कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद क्या बीमारी से परेशान होकर आप रो रहे हैं, बीमारी से परेशान होकर रो रहे हैं? कहा नहीं, मैं ये इसलिए रो रहा हूं कि मुझे बीमारी उस वक्त आई जब अमल करने में जरा सुस्ती आ गई थी। सुभान अल्लाह, मुझे अफसोस इसका है कि यह बीमारी ऐसे वक्त में मुझे आई जब मेरे अमल में कमी आ गई थी थोड़ी, इसलिए कि अब सवाब वही लिखा जाएगा जो मैं अमल कर रहा था, वो नहीं लिखा जाएगा जब मैं खूब मेहनत किया करता था। अफसोस इसका है कि यह रुकावट, यह बीमारी मेरी जिंदगी में आई तो उस वक्त आई जब अमल में मैं कोताही कर रहा था। सुभान अल्लाह, यह दूसरा सबक है जो हम और आपको याद रखना चाहिए। भाइयों, इस माह रमजान के अंदर आई हुई इस मुश्किल को अल्लाह का फैसला समझकर कबूल करें और आइंदा बेहतर से बेहतर अमल करने की कोशिश करें। याद रखें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा ने रिवायत फरमाया, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक बड़ा अहम ज़ाबिता बयान फरमाया, का तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा यअरिफुका फिश्शिद्दा, तुम अल्लाह तबारक व तआला को आसानी और खुशहाली के दिनों में याद रखोगे, मुश्किल दिनों में अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारा ख्याल रखेगा। तुम अच्छे दिनों में, अपने आराम के दिनों में, सहूलत के दिनों में, आसानियों के दिनों में अल्लाह ताला से जुड़े रहोगे, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी मुश्किलों के दिनों में तुम्हारा ख्याल रखेगा, तुम्हारी परेशानियों में मदद करेगा अल्लाह तबारक व तआला। इसलिए भाइयों, अल्लाह ताला ने जो कुछ मौका दिया, जितना मौका दिया, अल्लाह ताला की भरपूर बंदगी में अपनी जिंदगी गुजारें। और अगली बात यह भी याद रखें, माह रमजान की इन साआतों में हम अगर इबादत करना चाहें, यकीन मानें कि इस पाबंदी के बावजूद भी बहुत बड़ा कोई नुकसान आपका मेरा नहीं हुआ। रोजा आप जहां हैं वहीं रख सकते हैं, मस्जिद तक आना जरूरी नहीं। क़ियामुल्लैल या तरावी के सिलसिले में यह बात आप याद रखें कि क़ियामुल्लैल की असल इबादत घर ही में है, वो मस्जिदों में नमाज का एहतमाम हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में शुरू करवाया, तो उसका मकसद ये था कि लोग इकट्ठा होंगे तो एक दूसरे के साथ मिलकर इबादत करने में लोगों को मदद मिलेगी, वरना आप अपने घर में भी इबादत कर सकते हैं। और मसला मसले के तौर पर मालूम रहे उसके लिए आपके सामने ये बात रखी कि अगर आपको चंद ही सूरतें याद हैं
थोड़ी सूरतें याद हैं, आप वही सूरतें हर रकात में दोहराते रहें तो भी आपकी नमाज सही है। यह जायज है कि दो सूरतें सिर्फ आपको याद हैं, छह सूरतें सिर्फ आपको याद हैं, पूरी की पूरी छह एक रकात में पढ़ें, दूसरी रकात में भी वही छह पढ़ें, अगली दो रकात में भी वही पढ़ें, वही सूरतें दोहराते रहें, ऐसा मुमकिन है। लंबा कियाम करने के मकसद से अगर आप वही सूरतें दोहराकर अपने घरों में नमाजें पढ़ते हैं तो ठीक है, जायज है। और वहीं ये मसला भी आपको बता दें कि अगर कोई इंसान मुसहफ लेकर, कुरान मजीद का नुस्खा लेकर, मुसहफ लेकर नमाज में, नफिल नमाज में जैसे तरावी है उसमें अगर पढ़ना चाहे, इसकी भी इजाजत है। हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु तआला अन्हा के गुलाम ज़कवान थे, ज़कवान हजरत आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा के कहने पर ऐसा किया करते थे। इसलिए अगर आप लंबा कियाम घर में करना चाहते हैं, अपने घर की ख्वातीन और बच्चों के साथ करना चाह रहे हैं, शरीयत इस्लामिया में आपको इसकी छूट दी गई है, आप जहां हैं वहां लंबा कियाम कीजिए। याद रखिए कि नबी अलैहिस्सलाम की नमाज कियामुल लैल जो रात की नमाज होती थी वो लंबे कियाम, लंबे रुको, लंबे सजदे वाली होती थी, सुकून की नमाज होती थी, इत्मीनान वाली होती थी। इसलिए जिस कदर ज्यादा वो कैफियत अपनी इबादत में ला सकते हैं लाने की कोशिश करें। और आखिरी बात जो आज के इस खुतबे जुमा में मुझे आप हजरात और ख्वातीन के सामने रखनी है वो ये कि याद रखें अल्लाह तबारक व तआला बड़ा रहीम है, अल्लाह तबारक व तआला बड़ा करीम है, अल्लाह तबारक व तआला बंदों पर बड़ा रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला की जो रहमत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के 100 हिस्सों में से सिर्फ एक हिस्सा अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया पे उतारा है। इस दुनिया में जो कुछ बांटा है सारे इंसानों में बांटा है, सारे जानवरों में बांटा है, सारी दुनिया में रहमत का जितना जज्बा है ये रहमत के 100 हिस्सों में से एक हिस्सा सिर्फ है। 99 हिस्से रहमत अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पास रखी है। अल्लाह ताला बड़ा रहीम है, बड़ा करीम है। ये जो आजमाइश के दिन हैं, ये जो मुश्किल औकात हैं, ये हमारी जिंदगी चूंकि अल्लाह ताला की बंदगी का एक इम्तिहान है, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने ये मामलात हमारे साथ रखे, वरना अल्लाह ताला बंदों पे बड़ा रहम और करम करने वाला है। इसलिए कभी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो, मुश्किल से मुश्किल सूरत हाल में भी अल्लाह ताला की रहमत को याद रखें। और खास तौर पर यह पैगाम याद रखें, अल्लाह ने फरमाया इन मअल उसर युसरा, अल्लाह ने कहा याद रखो मुश्किल के साथ आसानी, मुश्किल के बाद आसानी है नहीं कहा, इन मअल उसर युसरा, मुश्किल के साथ आसानी है। याद रखें थोड़ी मुश्किल है, थोड़ी आजमाइश है, साल है, दो साल है, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत उसके बाद और उसके साथ लाजमी तौर पर आएगी, ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की आयत में ये जो बात बयान फरमाई, फइन्ना मअल उसर युसरा, लोगों तंगी के साथ आसानी है, ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। इसलिए हमेशा अपने आप को किसी भी किस्म के जहनी परेशानी में, किसी भी किस्म की नफसियाती परेशानी में, डिप्रेशन में जाने या किसी भी किस्म की परेशानी में मुबतला होने से बचाएं। उम्मीद के जज्बे को हमेशा गालिब रखें, बीमारी फैली है, बीमारी के खौफ से अपने आप को बचाएं, बीमारी से ज्यादा बीमारी का खौफ जानलेवा हुआ करता है। अक्सर लोगों के लिए बीमारी मसला नहीं होती, बीमारी का खौफ जानलेवा होता है। इस्लामी शरीयत आपको सिखाती है तवक्कुल यह है कि हर जाए सबब इख्तियार करें, एहतियात के जो तकाजे हैं वो तकाजे पूरे आप अपनाएं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जरा बराबर ना उम्मीदी मायूसी ना आने पाए, बीमारी का खौफ आपके दिलो दिमाग में जगह ना बना पाए, आप खौफ ज्यादा ना हो, अपने आप को हिम्मत वाला बनाएं, अल्लाह की रहमत पे नजर जमाए रखें। और याद रखें अल्लाह ना करे अगर किसी की इसमें मौत हो जाती है यह भी अल्लाह ताला की एक रहमत है, इसलिए कि सही कौल के मुताबिक इस बीमारी का शिकार होकर वफात पाना शहादत का एक दर्जा है, सुभान अल्लाह। इसलिए भाइयों अल्लाह ताला की रहमत की तरफ से मायूस मत होना, जिसकी रहमत का एक हिस्सा सारी दुनिया में बटा हुआ है, वो अगर रहमत हमारे पास इतनी अहम है, 99 हिस्से रहमतें रखने वाला रब कैसा अजीम होगा। इसलिए अल्लाह ताला की रहमतों की उम्मीद रखिए, और अल्लाह ताला का जो भी फैसला होता है हिम्मत के साथ, हौसले के साथ, पूरी की पूरी अल्लाह तबारक व तआला के सामने रजामंदी के साथ कबूल कीजिए। और बस दुआ करते जाइए,
बीमारियों से नजात पाने के लिए सबसे अहम तरीका है तौबा व इस्तगफार। कसरत से इस्तगफार कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला के सामने अपने गुनाहों की मुआफी मांगिए और अल्लाह के नबी की सिखलाई हुई दुआओं का एहतमाम कीजिए। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामाति मिन शर्रि मा खलक, इस दुआ का एहतमाम कीजिए जैसे नबी अलैहिस्सलाम ने सिखलाया, और अपनी जिंदगी में अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी के तकाजों को हर हाल में पूरा करते रहिए। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे, आप सभी हजरात को अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करते रहने की तौफीक अता फरमाए। माह रमजान की रहमतों बरकतों से अल्लाह ताला हमें महरूम ना करे। अल्लाह तबारक व तआला जिनको किसी भी किस्म की जुज़वी या कुल्ली महरूमी नसीब हुई है, अल्लाह ताला अजर से उनको महरूम ना करे। अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत नाजिल फरमाए, बीमारी का खातिमा फरमाए, जो लोग महफूज हैं उनकी हिफाजत फरमाए, और बीमार हैं अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाए, और जो इंतकाल कर गए अल्लाह ताला इस बीमारी से वफात को उनके लिए कफारा बना दे, उनकी मगफिरत का जरिया बना दे। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।